गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन, दिस इज वैभव कुलकर्णी, टीजीटी मैथ्स, जवाहर नवोदय विद्यालय, उस्मानाबाद, तालुका तुळजापूर. एक्चुअली यू माइट हैव सीन सो फार सो मेनी वीडियोज आई हैव प्रिपेयर्ड ऑन क्लास 9 स्टैंडर्ड मैथ्स, क्लास 10 स्टैंडर्ड मैथ्स. माई टारगेट इज टू फिनिश ऑफ दिस 9 स्टैंडर्ड मैथ्स एज वेल एज 10 स्टैंडर्ड मैथ्स फॉर द स्टूडेंट्स. And along with that, I have also prepared some videos called as Basic Maths for All, in which so far I have almost completed 20 videos and I will be taking up to 40 videos. So the content of the videos is to help the students who are having the problems in their basics. If the students see those basics and they try to do the problems of 9th and 10th standard, I feel that they will feel 9th and standard maths very easy, because as an experienced teacher from last 26 years and plus some 3 years outside Navodaya, I have come to know some of the difficulties that the student face when they come in 9th and 10th standard. So with that intention, I have prepared the videos for basic maths also. Now this basic maths video can be seen even by 6th standard students, 7th standard students, 8th standard students, 9th standard students and 10 standard students. My channel name, as you all know, Maths Made Easy with Vaibhav Kulkarni. This is my channel name. The purpose of making this channel is to give standard coaching to the students who are suffering a lot because of this corona pandemics. Students are finding it very difficult to get the teachers. Most of the colleges are closed. Most of the schools are closed, and in that context, students should be able to do maths. With that noble intention, this channel has been started. So I hope you might have already started seeing my channel. I want that you should subscribe it, share it, and even you can share your comments so that we can have an interactive class through mobile and through my internet, through my YouTube channel, Maths Made Easy with Vaibhav Kulkarni. And again, one good news that I am going to give you all, dear children, is I am also shortly starting this on my Facebook also. So shortly you will be seeing me on the Facebook also. You need to search for my page and then you click on my page and then you will get all the updates on the Facebook also. So dear children, try to understand the noble intention and share with as many people as you can, and you are free to शेयर योर व्यूज इन द कमेंट. यस सर, मेंसुरेशन क्या होता है? मेंसुरेशन ये टॉपिक अलग अलग नाम से आपके किताब में होता है, तो पहले तो हम जानेंगे कि मेंसुरेशन क्या होता है, बाद में फिर किस अलग नाम से आपके किताब में होता है और फिर उसको कैसे करना है, ये आज का विषय हमारा है. तो पहले तो मेंसुरेशन क्या होता है? मेंसुरेशन इज एन एक्ट ऑफ मेजरिंग. किसी चीज को नापने की कला या क्रिया को हम मेंसुरेशन कहते हैं, या मेजरमेंट्स यानी नापना. तो किस चीज को नापते हैं आप? इट इज अ ज्योमेट्री अप्लाइड टू द कॉम्प्यूटेशन ऑफ लेंथ, एरियाज, वॉल्यूम्स फ्रॉम द गिवन डायमेंशंस और एंगल्स. जो चीज आपको दे दी गई है उस चीज का आप एरिया निकाल रहे हो, उसका पेरीमीटर निकाल रहे हो, तो इन सब बातों को आप कहते हो मेंसुरेशन. उसका नाम मेंसुरेशन कहा जाता है. अब बात आती है सर, ये मेंसुरेशन नाम कुछ बच्चे तो अभी सिक्स के बच्चे सोच रहे होंगे, सर ये तो हम पहली बार सुन रहे हैं. मेंसुरेशन शब्द आप पहली बार सुन रहे हो, मगर मेंसुरेशन ऑलरेडी आप कर चुके हो. हाँ, हमने किया है सर. यस, आपने किया है. कहाँ किया है सर? किया है बच्चों, एरियाज तो आपने किया होगा, स्क्वायर का एरियाज किया होगा, रेक्टेंगल का एरिया किया होगा, सर्कल का एरिया किया होगा. हाँ सर, किया है. अरे वही तो मेंसुरेशन है, वही तो मेंसुरेशन है. जब आप छोटे क्लासेस में होते हो तब आपको एरियाज के नाम से दिया जाता है, या एरिया ऑफ रेक्टिलिनियर फिगर्स के नाम से ये टॉपिक होता है, या कभी कभी सरफेस एरियाज एंड वॉल्यूम. जैसे जैसे आप बड़े बड़े क्लास में चले जाते हो वहाँ पर कहते हैं कि सरफेस एरियाज एंड वॉल्यूम्स, या फिर कहते हैं एरिया ऑफ प्लेन फिगर्स. तो ये सारे जो नापने का जो क्रिया है, तो
तो ये सारा नापना जो है वो मेंसुरेशन के अंदर आता है। ये टॉपिक भी काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। मैं देखता हूँ, मैंने काफ़ी मतलब मेरा तजुर्बा है मैथ्स पढ़ाने का, और व्हाट माय एक्सपीरियंस इज इट स्टार्ट्स विद फोर्थ फिफ्थ स्टैंडर्ड सिक्स्थ सेवन्थ एट्थ नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ मगर और इवन कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन भी, स्पर्धा परीक्षाओं में भी इसका काम आता है। मगर हायर लेवल में जाने से पहले बेसिक लेवल हम देखेंगे। कल हमारा पार्ट टू होगा। पार्ट वन में हम जो आप जानते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे, और पार्ट टू के अंदर जो आपको जानना चाहिए उसके बारे में हम बात करेंगे। सो आई होप यू अंडरस्टैंडिंग। पार्ट वन के अंदर व्हाट यू शुड नो, पार्ट टू के व्हाट यू नो, एंड पार्ट टू व्हाट यू डोंट नो। सो डोंट से सर पार्ट वन इज वेरी इजी सर, इट इज ऑफ नो यूज। नो नो, पार्ट टू विल बी ऑलवेज द बेस्ट, पार्ट वन विल बी ऑलवेज द बेस्ट फॉर पार्ट वन। तो जो आप जानते हो एक बार आपको हम क्या करते हैं, रिफ्रेश कर देते हैं। जैसे आप मोबाइल में करते हो ना बच्चों, F5 बटन होता है कंप्यूटर के अंदर रिफ्रेश करने के लिए, शायद F5 होता है या F2 होता है, पता नहीं मुझे। मोबाइल के अंदर भी आप ऐसे करने से क्या होता है, रिफ्रेश हो जाता है। रिफ्रेश होने के बाद फिर मोबाइल आपका पहले जैसा काम करना शुरू करता है। तो कितनी बार मोबाइल में आता है काइंडली रिफ्रेश। तो आपके ब्रेन को भी हम क्या कर रहे हैं बच्चों, आई एम रिफ्रेशिंग योर ब्रेन। सो व्हाट एरिया ऑफ रेक्टेंगल, सर ये तो हम जानते हैं सर एरिया ऑफ रेक्टेंगल। तो हाँ, और एक बात मैं कहना भूल गया कि बच्चे मेंसुरेशन को हार्ड क्यों कहते हैं, क्योंकि बच्चों का एक प्रॉब्लम होता है कि मेंसुरेशन वो सोचे समझे फॉर्मूला रटने की कोशिश करते हैं। दे ट्राई टू बाई हार्ड द फॉर्मूलाज। बच्चों कोशिश रटने की मत कीजिए। अगर मैं जो तरीका आपको बता रहा हूँ, कुछ फॉर्मूलेज याद रखना पड़ता है मगर कुछ फॉर्मूलेज जो आप जानते हो उसी से हम उसको निकाल सकते हैं। फ्रॉम वॉट यू नो आई टेल यू वॉट यू डोंट नो। जो आपको पता है उससे आपको जो जानना है हम बताएंगे, मगर थोड़ा थोड़ा आपको हम एक एक करके बताते चले जाएंगे। पहला आता है बच्चों एरिया ऑफ रेक्टेंगल, ये तो आप जानते हो सर, हम भी जानते हैं सर लेंथ इंटू ब्रेथ है, हमको भी पता है। एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है बच्चों, लेंथ इंटू ब्रेथ होता है। अब हायर लोअर क्लासेस में आप क्या करते थे, एक रेक्टेंगल बनाते थे, ग्राफ के ऊपर एक ये बनाते थे, लेंथ बनाते थे, ब्रेथ बनाते थे, और बाद में आप क्या करते थे, छोटे छोटे क्लासेस में आप स्क्वायर गिनते थे 1 2 3 4 5 6। सर ये लेंथ 5 है सर, ब्रेथ 5 है सर, 5 × 4 20 स्क्वायर सेंटीमीटर होता है सर। तो ये आप फर्स्ट सेकंड थर्ड में जो ग्राफ पेपर के ऊपर करते हो। बाद में धीरे धीरे आपको पता चलता है सर ग्राफ पेपर की जरूरत ही नहीं सर, ये लेंथ और ब्रेथ को इनटू कर दीजिए आंसर आ जाता है। तो वही तो मैं आपको बता रहा हूँ बच्चों कि एरिया ऑफ अ रेक्टेंगल इज नथिंग बट लेंथ मल्टीप्लाइड बाय ब्रेथ। नेक्स्ट आता है पेरीमीटर ऑफ अ रेक्टेंगल। यहाँ बच्चे कन्फ्यूजन हो जाते हैं सर पेरीमीटर का मतलब क्या होता है, थोड़ा ध्यान देना बच्चों। पेरीमीटर का मतलब होता है दिस लेंथ प्लस दिस ब्रेथ प्लस दिस लेंथ प्लस दिस ब्रेथ, यानी लेंथ प्लस, मैं आपको ऐसे बताऊंगा, लेंथ प्लस ब्रेथ प्लस ब्रेथ प्लस सॉरी लेंथ प्लस ब्रेथ प्लस लेंथ प्लस ब्रेथ, इसको कर लोगे तो पेरीमीटर हो जाता है। तो पेरीमीटर ध्यान रखिए, बाय हार्ट मत कीजिए फॉर्मूला। सर ने क्या कहा, पेरीमीटर, पेरीमीटर का मतलब क्या होता है, लेंथ प्लस ब्रेथ प्लस लेंथ प्लस ब्रेथ, ये याद रखना आपको। तो आप क्या करोगे यहां पर, लेंथ प्लस ब्रेथ प्लस लेंथ प्लस ब्रेथ, यानी लेंथ प्लस लेंथ कितना हो गया, 2 times of length plus 2 times of breadth। इसके अंदर कॉमन फैक्टर क्या है बच्चों, 2 कॉमन फैक्टर है, तो लेंथ प्लस ब्रेथ, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। सर स्क्वायर के लिए क्या याद रखेंगे, सर सिंपल है बच्चों, स्क्वायर के अंदर लेंथ भी लेंथ होता है, ब्रेथ भी लेंथ होता है, लेंथ ब्रेथ भी लेंथ होता है, लेंथ सब इक्वल होते हैं सर। तो भाई मैं आपसे कहूंगा बाय वन गेट वन फ्री, क्या रेक्टेंगल का फॉर्मूला याद रखो, स्क्वायर का फॉर्मूला ऑटोमेटिक आ जाएगा। आजकल बिग बाजार में ऑफर चलता है बच्चों, तो हमारा मैथ्स में हम आपको ऑफर दे रहे हैं, व्हाट इज दैट ऑफर, बाय वन गेट वन फ्री। क्या बाय वन गेट वन फ्री, लेंथ ले लो, अगर आप इसका फॉर्मूला जानते हो तो क्या होगा, यहां पर लेंथ इंटू लेंथ हो जाएगा ब्रेथ की जगह पे, तो लेंथ इंटू लेंथ कितना हो जाएगा बच्चों, लेंथ स्क्वायर। ये याद रखोगे तो बी की जगह एल रख दोगे। फिर पेरीमीटर ऑफ अ स्क्वायर अगर आपको चाहिए बच्चों, तो 2 × L, मैं ऐसे ही रख दूंगा, ब्रेथ की जगह पे फिर से L रख दूंगा,
ब्रेथ की जगह पे मैं क्या कर दूंगा, फिर से एल रखूंगा, तो 2 × 2L कितना होगा, 4L। 4 times द साइड, एल का मतलब क्या होता है, साइड। तो देखिए रेक्टेंगल को मैंने याद रखा, स्क्वायर मुझे फ्री में मिल गया, सो बाई वन गेट वन फ्री हो गया बच्चों। तो बाई वन गेट वन तो हम नहीं कर रहे यहां पर, तो रिमेंबर वन यू विल गेट वन फ्री। नेक्स्ट जो बात आती है वो आती है एरिया ऑफ अ सर्कल। ये फॉर्मूला भी आप जानते हो, सर पाई आर स्क्वायर होता है। सर हमने ये भी देखा है सर कि सर्कल को हिस्सों में बांटते हैं, फिर उसको रेक्टेंगल की तरह अरेंज करते हैं, फिर लेंथ इनटू ब्रेथ मल्टीप्लाई करते हैं, ये सब तो आपने सीखा है। और एरिया ऑफ अ सर्कल का फॉर्मूला भी आप जानते हो, और ये भी आप जानते हो कि आपको रेडियस दिया करते थे और आपको कहा जाता था कि एरिया फाइंड आउट करो। ये तो आम बातें हो गई। नेक्स्ट पेरीमीटर ऑफ अ सर्कल। पेरीमीटर ऑफ अ सर्कल का मतलब क्या होता है बच्चों, पूरा उसका ये बाउंड्री। द बेस्ट एग्जाम्पल दैट आई कैन गिव इज व्हेन यू आर प्लेइंग क्रिकेट, द रोप दैट इज देयर इज द पेरीमीटर। तो बाउंड्री रोप इज द पेरीमीटर। तो नेक्स्ट आता है फॉर्मूला। तो पहला हमने शुरुआत, जो बेसिक शुरू होता है वो रेक्टेंगल से शुरू होता है, फिर पेरीमीटर शुरू होता है, फिर स्क्वायर आता है, स्क्वायर का पेरीमीटर, फिर धीरे धीरे जैसे आप आगे क्लास में बढ़ते हो तो आपके टीचर आपको सर्कल का एरिया ढूंढने के लिए कहते हैं, फिर पेरीमीटर ऑफ अ सर्कल ढूंढने के लिए कहते हैं, फिर बाद में आता है एरिया ऑफ अ रेक्टेंगल, सॉरी एरिया ऑफ अ ट्रायंगल। तो ट्रायंगल बोलते हैं ये चित्र आपके सामने आप बना दीजिए। याद रखने का बेस्ट तरीका क्या है, ये चित्र आपके सामने आप बना के रख लीजिए, हाफ इंटू बेस इंटू हाइट। और अगर इक्विलैटरल ट्रायंगल आ जाता है बच्चों तो √3/4 × साइड स्क्वायर। वैसे और एक फॉर्मूला आता है हेरॉन्स फॉर्मूला, दैट इज √S(S-A)(S-B)(S-C)। वो हायर क्लास में है, उसको हम जब होगा तब आपको बताएंगे। नेक्स्ट एरिया ऑफ अ पैरेललोग्राम। बच्चों थोड़ा पैरेललोग्राम रेक्टेंगल की तरह ही उसका फॉर्मूला है। जैसे हमारा रेक्टेंगल का फॉर्मूला था लेंथ इनटू ब्रेथ, वैसे पैरेललोग्राम के अंदर हम लोग लेंथ इनटू ब्रेथ नहीं कहते हैं उसको, हम उसको कहते हैं बेस इनटू हाइट। क्या कहते हैं बच्चों उसको, बेस मल्टीप्लाइड बाय हाइट, बेस टाइम्स ऑफ हाइट वी कैन से। एरिया ऑफ अ ट्रेपीजियम। बच्चों ट्रेपीजियम की बात जब आती है तो ये जब भी आपको कोई फॉर्मूला याद रखना है बच्चों तो फिगर बनाना भूलिए मत, डोंट फॉरगेट टू ड्रॉ द फिगर। इफ यू ड्रॉ द फिगर देन द 50% ऑफ योर प्रॉब्लम इज सॉल्व देन एंड देयर इटसेल्फ। तो यहाँ फिगर जैसे ही बनाओगे आप बच्चों तो ट्रेपीजियम देखते ही आपके सामने इस तरह का एक फिगर आ जाएगा। उसके बाद क्या होगा, सर ट्रेपीजियम के अंदर क्या होता है, सर दो पैरेलल साइड्स होते हैं सर, बहुत अच्छी बात है, सर एक हाइट भी हम बना लेंगे। तो उसका एरिया अगर आपको चाहिए तो आप क्या करोगे, एरिया ऑफ अ ट्रेपीजियम इज इक्वल टू हाफ इनटू हाइट मल्टीप्लाइड बाय सम ऑफ टू पैरेलल साइड्स। तो दो पैरेलल साइड्स, एक पैरेलल साइड को मैंने ए कहा, दूसरे को मैंने बी कहा, तो एरिया ऑफ अ ट्रेपीजियम इज इक्वल टू हाफ इनटू हाइट मल्टीप्लाइड बाय सम ऑफ टू पैरेलल साइड्स। तो ये चित्र आपके सामने रखिए हमेशा। काफ़ी बार हमने देखा है कि बच्चे क्या करते हैं, जब भी कोई प्रॉब्लम आता है तो ये मेंसुरेशन के प्रॉब्लम में खासतौर पे मैंने देखा है बच्चों को इतनी बड़ी लिस्ट बनाते हैं सारे फॉर्मूलेज की, और वो बाय हार्ट होता नहीं है, उसको देख देख के उनका हेडेक होना शुरू होता है। बच्चों भगवान के लिए लिस्ट मत बनाइए, आप इसको फीड करना है तो बहुत अच्छा हार्ड डिस्क भगवान ने आपको दिमाग में दिया है, उसमें याद रखो, तरीके याद रखो, हाउ टू रिमेंबर द फॉर्मूला इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। I'll tell you the techniques. You remember the figure. इस figure को याद रखो, आपका problem solved. Trapezium बोलते हैं, दो parallel side है सर, इसको जोड़ देना है into height, half into. Next, rhombus की बात आती है। हाँ सर हमको property पता है सर, rhombus के अंदर diagonals are perpendicular bisectors of each other. दो diagonals होते हैं D1 और D2. Yes. Rhombus बोलते ही diagonal याद रखो, trapezium बोलते ही two parallel sides याद रखो। तो जैसे ही rhombus आ जाएगा half into D1 into D2. नेक्स्ट एरिया ऑफ एनी क्वाड्रिलेटरल अगर आपको लेना है, इसको बाहर करने की जरूरत नहीं बच्चों, दो एक क्वाड्रिलेटरल के अगर कोई एरिया लेना है आपको तो क्वाड्रिलेटरल को आप दो ट्रायंगल्स के अंदर बांट सकते हो, तो ये ट्रायंगल का एरिया प्लस ये ट्रायंगल का एरिया, तो ये ट्रायंगल का एरिया होगा हाफ इंटू बेस इंटू हाइट 1, ये होगा हाफ इंटू बेस इंटू हाइट 2, वही तो मैंने लिखा है यहाँ पर।
एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी प्लस एरिया ऑफ ट्रायंगल एसीडी, यानी इस ट्रायंगल द एरिया ऑफ दिस ट्रायंगल प्लस द एरिया ऑफ दिस ट्रायंगल विल बी द एरिया ऑफ द क्वाड्रिलैटरल। तो दिस साइड इज कॉमन हियर, दिस साइड इज कॉमन हियर, तो हाफ इंटू कॉमन साइड प्लस हाइट वन इंटू हाइट टू। So, my dear children, this is the way in which you have to remember the formula. Just before I conclude, I will tell you how to remember. Area of a rectangle, length into breadth. Perimeter of a rectangle, 2 into length plus breadth. Then, if you remember that length equal to breadth, then you will get area of a square. Instead of B, I am putting L here. So, L square. Then square if you want, length plus length, I will double it here. 4 times of length. Area of a circle, you know it is pi r square. Perimeter of a circle, you know it is 2 pi r. Here if I go for area of a triangle, half times of base into height. Area of an equilateral triangle, root 3 by 4 a square. Parallelogram, I told you, parallelogram means rectangle ko yaad karo, that is base into height. Trapezium aapko chahiye, trapezium bolte hi remember that it has two parallel sides, to half into height into sum of two parallel sides. Sir, rhombus, diagonal 1 into diagonal 2, क्योंकि रॉम्बस के अंदर डायगनल होता है। क्वाड्रिलेटरल की बात आती है तो क्वाड्रिलेटरल्स के अंदर दो ट्रायंगल्स होते हैं, तो पहले ट्रायंगल का एरिया प्लस दूसरे ट्रायंगल का एरिया करेंगे तो हमको क्वाड्रिलेटरल का एरिया मिलेगा। तो बच्चों देखिए, भले ही हमने 12 फॉर्मूले आपको मैंने बताए, मगर सारे 12 फॉर्मूले को आपको बैठ करने की जरूरत नहीं है। तरीका, यूज द टेक्निक्स, देन इवन इफ देर आर 24 फॉर्मूले आल्सो इट डजंट मैटर। सो इन माय टुमारोस टॉपिक I will tell you how to use these formulas to get some new formulas. इन formulas को base रखकर नया formula कैसे बनाते हैं, वो हमारा mensuration part 2 का हिस्सा होगा। Thank you.